अफ्रीका के वुडलैंड्स और सवाना क्षेत्रों में पाया जाने वाला दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी ऑस्ट्रिच यानी कि शुतुरमुर्ग है, जो पक्षी होने के बावजूद भी उड़ नहीं सकता। ऐसा उसके शरीर के अत्यधिक वजन के कारण है। शुतुरमुर्ग का वजन 63 से 145 केजी तक का होता है और इसके पंखों का फैलाव 2 मीटर तक का होता है। छोटे पंख और भारी वजन के कारण शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता। शुतुरमुर्ग आहार के रूप में छोटे छोटे पेड़ पौधे, बीज, फल फूल और कभी कभी सांप, छिपकली, कीड़ों और कंकड़ पत्थरों से भी पेट भरता है। शुतुरमुर्ग के 3 पेट होते हैं और असामान्य रूप से एक लंबी आंत होती है। इसी के कारण शुतुरमुर्ग द्वारा खाया हुआ भोजन पचने में कम से कम 36 घंटे का समय लगता है। तो दोस्तों, शुतुरमुर्ग के बारे में यह फैक्ट जानकर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और ऐसे ही हर दिन कुछ नया जानने के लिए शेयर, सब्सक्राइब और लाइक। मिलते हैं अगले वीडियो में।